दोस्तों आप जो ये अंडे देख रहे हैं एक प्रकार का पक्षी जिसका नाम है बुलबुल, उसके अंडे हैं। ये अंडे कुछ टिटहरी के अंडे की तरह दिखाई देते हैं। जो बुलबुल है वो अप्रैल मई में अंडे देती है और इसके जो बच्चे हैं वो बरसातों के समय बाहर आते हैं। जो इसके बच्चे होते काफ़ी दिखने में सुंदर लगते हैं और ये पक्षी भी दिखने में काफ़ी सुंदर लगता है। इसकी आवाज़ काफ़ी शानदार होती है, इसलिए इसे बुलबुल भी कहते हैं। इसका नाम भी काफ़ी प्रसिद्ध है, इसे अधिकतर लोग जानते हैं।